अरे भाई आज जाता हूँ, पपीता का पेड़ काट दूंगा। अरे भाई मत काटो, उस पर टोनी चिड़िया का घोंसला है। अरे उससे मैं क्या करूँ, मैं तो काटूंगा। अरे भाई मत जा। हट। अरे आज तो इस पेड़ को काट ही दूंगा। हट हट। अरे टोनी चिड़िया तू आ गई, ये ले ये ले। तुझे और पेड़ नहीं मिलता है, मेरे पेड़ पर घोंसला लगाती है। आज इस पेड़ को काट ही दूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। आज इसे काट ही देता हूँ। हट। क्या बुढ़ा पेड़ काट रहा है? चल उसे काट लिया, नहीं छोड़ेंगे। चल मेरी गाड़ी सुई। अरे आज इस पेड़ को काट ही दूंगा। अरे बुढ़ी चल चल बुढ़ी चल ऊपर। अरे अरे मुझे छोड़ दे चिंकुआ। अरे और बुढ़ी टोनी चिड़िया का घोंसला तोड़ेगा रे। अरे नहीं तोड़ूंगा, प्लीज छोड़ दे। हाँ चल और छोड़ देता हूँ, ये ले जा बुढ़ी। बचा।